In this lecture, I will talk about some important differences of preposition. This topic we will discuss today. So let's start some important differences in the topic of preposition. The first difference is between and among. This is the first difference that I want to discuss with you. दोनों का मतलब होता है के बीच के मध्य in Hindi. But what's the difference between between and among? Actually, between is used for two persons and things. जब हम दो व्यक्तियों या दो वस्तुओं की बात करते हैं तो उनके लिए between लगता है. Just take one example. He distributed the cake between Ram and Mohan. तो यहाँ पर दो person थे Ram and Mohan, and that's why we have used the preposition between. So between preposition is used for two persons and two things. Now come to the another, that is among. Among किसके लिए लगता है? Among is used for more than two persons and two things. दो से ज्यादा व्यक्तियों या वस्तुओं की जब हम बात करते हैं तो हम among लगाते हैं. Just example लेके, he distributed the cake among the students. कि उसने केक कहाँ बांटा? विद्यार्थियों के बीच में. तो यहाँ जो students हैं, they are more than two, दो से ज्यादा है. अब आपको कैसे पता चलेगा कि students दो से ज्यादा है? तो सिंपल सी बात है, जब दो होंगे तो they will be clearly mentioned. जैसे कि पहले example में he distributed the cake between Ram and Mohan, यहाँ पर दो की बात हो रही थी, दो clearly mentioned है. लेकिन जब आपको प्लूरल नाउन दिया हुआ है, काउंटिंग नहीं दी हुई, तो प्लूरल नाउन को हमेशा आप दो से ज्यादा मानोगे. जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ था, he distributed the cake dash the students. तो यहाँ स्टूडेंट्स प्लूरल में दिए हुए हैं, तो जब भी आपको प्लूरल में कोई नाउन दिया हुआ है तो आप उसको हमेशा क्या लोगे? मोर देन टू लोगे. तो he distributed the cake among the students. So I think you are able to understand the difference between and among. Between is used for two persons and two things, and among is used for more than two persons and things. This is the first difference, and you are able to understand. Second difference is between in and into. Between in and into. Actually, into is used for movement. जब movement को हम show करना चाहते हैं, and a movement from external to internal. When we want to show movement from external to internal, बाहर से अंदर की तरफ movement को दिखाते हैं, तो हम into लगाते हैं. For example, देखिए, he jumped into the river. अब यहाँ पर कौन सा preposition लगा है? Into. क्यों? क्योंकि उसने नदी में jump किया. तो jump किया तो movement हुई. Movement कहाँ हुई? From external to internal. So there is movement from external to internal. And that's why we have used the preposition into. Another example is here. I put my hand into the pocket. अब यहाँ पे into लगा. क्यों into लगा? क्योंकि इसमें movement है. External to internal क्या है? Movement है कि जब मैंने अपना हाथ pocket में डाला, तो there was a movement. हाथ pocket में कैसे गया? बाहर से अंदर की तरफ. So that is there was a movement from external to internal. And that's why we have used the preposition into. In कब use करते हैं? No external to internal movement. जो movement नहीं होती, बाहर से अंदर की तरफ movement नहीं होती, तो हम in लगाते हैं. जैसे example लिखिए, he is playing in the playground. अब यहाँ पर in preposition लगा है. क्यों? क्योंकि वो playground में खेल रहा है. तो वो playground में एंटर नहीं हुआ, कोई बाहर से अंदर की तरफ मूवमेंट नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वो प्लेग्राउंड में है और वहां पर खेल रहा है. सो देयर इज नो एक्सटर्नल टू इंटरनल मूवमेंट, एंड दैट्स व्हाई वी हैव यूज्ड इन. सिमिलरली, ही इज वॉकिंग इन द रूम. यहाँ पर हमने इन यूज किया क्योंकि यहाँ भी कोई एक्सटर्नल टू इंटरनल मूवमेंट नहीं है, क्योंकि वो पर्सन ऑलरेडी रूम में है. तो दैट्स व्हाई वी हैव यूज्ड इन. सो ही इज वॉकिंग इन द रूम. So this is the difference between in and into, and I think you are able to understand the difference between into and in. Into shows movement from external to internal. In shows no movement from external to internal movement. Show नहीं करता.
नेक्स्ट डिफरेंस इज बिटवीन बिसाइड एंड बिसाइड्स, इन दोनों में अंतर है, वहां एस लगा हुआ है या एस नहीं लगा हुआ, तो ये दोनों में डिफरेंस है बिसाइड एंड बिसाइड्स में. नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन बिसाइड एंड बिसाइड. बिसाइड का मतलब होता है नियर, नजदीक, विदाउट एस वाले का. फॉर एग्जाम्पल ही इज सिटिंग बिसाइड मी, कि वो बैठा है, कहां बैठा है, मेरे पास बैठा है, नियर बैठा है. ठीक है, besides का मीनिंग क्या होता है, besides with s, s वाले besides का क्या मीनिंग होता है, इसका मतलब होता है in addition to के मतलब होता है के इलावा, के अतिरिक्त. ठीक है, जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं, besides my brother my whole family was there, तो मेरे भाई के इलावा मेरा पूरा परिवार वहां था. अब इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है, द मीनिंग ऑफ दिस सेंटेंस इज दैट कि वहां पर मेरा पूरा परिवार था और मेरे पूरे परिवार के साथ मेरा भाई भी था. तो यहाँ बिसाइड्स का मतलब इन एडिशन टू के इलावा, मींस वो आदमी तो है ही है बाकी भी, क्योंकि इसका मीनिंग देखो क्या है, इन एडिशन टू, एडिशन का मतलब क्या होता है मैथमेटिक्स में, जोड़ना. तो इसका मतलब जब बिसाइड्स लगा तो वो व्यक्ति, वो पर्सन तो वहां पर है ही है, और जो व्यक्ति है वो हम उसमें ऐड करना है. तो बिसाइड्स माय ब्रदर, मेरे भाई के अलावा, माय होल फैमिली वाज देयर, मेरा पूरा परिवार वहां था. तो इसका मीनिंग यह है कि मेरा पूरा परिवार था और मेरे पूरे परिवार में मेरा भाई भी वहां था. ठीक है, तो ये इसका मीनिंग होता है. तो आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन बिसाइड एंड बिसाइड्स. बिसाइड्स meaning is near, besides means in addition to, आप बहुत सारे ऐसे sentences बना सकते. Next difference is between on, upon and onto. दोनों में difference क्या होता है, on, upon and onto में क्या difference होता है. On represents touching but no movement. जब किसी चीज को हम टच करते हैं, किसी सरफेस को टच करते हैं लेकिन वहां मूवमेंट नहीं होती, तो हम ऑन लगाते हैं. ऑन का मतलब भी पर होता है, अपॉन का मतलब भी पर होता है, ऑन टू का मतलब भी पर होता है, तीनों का मतलब सेम होता है. बट व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन ऑन, अपॉन एंड ऑन टू. ऑन स्टैंड्स फॉर सरफेस टचिंग, हम किसी सरफेस को टच करते हैं लेकिन मूवमेंट नहीं होती. देयर इज नो मूवमेंट बट देयर इज सरफेस टचिंग. जैसे एग्जाम्पल देखिए, The glass is on the table. अब glass कहाँ है? Table के ऊपर है. Table के surface को touch किया हुआ glass ने, but there is no movement. ठीक है? ऐसे हम कहते हैं कि he is sitting on the bed. तो bed को touch किया हुआ है, लेकिन movement नहीं है. तो the glass is on the table. He is sitting on the bed. तो ये on लगता है. अब upon कब लगता है? Movement but not touching. इसमें क्या होता है, मूवमेंट होती है लेकिन टचिंग नहीं होती. जैसे एग्जांपल देता हूं, फॉर एग्जांपल द कैट जंप्ड अपॉन द टेबल. कैट ने क्या किया, टेबल पर जंप किया. तो यहां अपॉन क्यों लगा, क्योंकि कैट क्या है, हवा में है. द कैट इज इन द एयर, हवा में है. लेकिन जैसे ही कैट टेबल को टच करेगी तो फिर हम क्या कहेंगे, द कैट इज ऑन द टेबल. अपॉन तब लगता है व्हेन देयर इज मूवमेंट बट नॉट टचिंग. जैसे कोई व्यक्ति आपको पकड़ने के लिए आप पे झपट्टा मारता है तो हम क्या कहते हैं, ही पाउंस्ड अपॉन मी, वो मेरे ऊपर झपटा. ही पाउंस्ड, पाउंस्ड मैंने क्या कहा, झपटना. ही पाउंस्ड अपॉन मी, इसका मतलब वो आसमान, वो क्या था, एयर में था, हवा में था. लेकिन जैसे ही वो ग्राउंड को टच करेगा तो हम क्या कहेंगे, ऑन लगा देंगे. तो द कैट जंप्ड अपॉन द टेबल. तो ऑन, अपॉन और एक आपको बता रहा हूं ऑन टू. अब ऑन टू में क्या होती है, इन ऑन टू देयर इज बोथ मूवमेंट एंड टचिंग, दोनों चीजें होती है, मूवमेंट भी होती है टचिंग भी होती है. ऑन में क्या होती है, सरफेस टचिंग बट नो मूवमेंट. अब ऑन में क्या होता है, मूवमेंट बट नो सरफेस टचिंग. Onto में क्या होता है, both movement and touching दोनों होती है. Example देखिए, he climbed onto the wall, वो दीवार पर चढ़. देखो जब आप दीवार पर चढ़ते हो तो एक तो आपकी क्या होती है, movement होती है.
और दूसरा जब आप दीवार पे चढ़ते हो तो आपकी जो लेग्स है, आपकी जो बॉडी है वो वॉल को टच भी करती है, क्योंकि बिना टच किए हुए आप वॉल पे नहीं चढ़ सकते, ठीक है ना। तो ही क्लाइंब्ड ऑनटू द वॉल, तो इसमें ऑनटू तब लगता है व्हेन देयर इज बोथ मूवमेंट एंड टचिंग। तो आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन ऑन अपॉन एंड ऑनटू, आपको डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। यस कम टू सर। द नेक्स्ट डिफरेंस एंड दैट इज अफोर एंड सिंस। दोनों में क्या डिफरेंस है? फोर एंड सिंस मेनली हम यूज करते हैं परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंसेज में, जैसे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, तो इनमें फोर और सिंस होता है। अब दोनों में क्या डिफरेंस है? सिंस इज यूज्ड पॉइंट ऑफ टाइम और फिक्स्ड टाइम, सिंस लगता है फिक्स्ड टाइम के लिए, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए। जैसे ही हैज बीन स्टडिंग सिंस 5 AM, अब 5 बजे एक फिक्स्ड टाइम है, पॉइंट ऑफ टाइम है, तो वहां सिंस लगेगा। तो सिंस इज यूज्ड फॉर पॉइंट ऑफ, सिंस इज यूज्ड फॉर पॉइंट ऑफ टाइम। और जैसे एक और एग्जांपल लिखिए, ही हैज बीन वर्किंग हार्ड सिंस मॉर्निंग, तो हमने क्या यूज किया यहाँ पे सिंस, क्योंकि क्या दिया हुआ है? मॉर्निंग दिया हुआ है, ठीक है। तो मॉर्निंग क्या है? पॉइंट ऑफ टाइम है, तो हमने सिंस यूज किया। अब फोर कहाँ यूज करते हैं? फोर हम यूज करते हैं पीरियड ऑफ टाइम, समय की अवधि के लिए, जैसे कुछ दिन कुछ घंटे, ये पीरियड ऑफ टाइम होता है। इसलिए सिंस और फोर के बीच में अगर आपको डिफरेंस जानना है तो आप ये याद रखिए, जब आपको काउंटिंग दी हो, काउंटिंग कैसे 1 2 3 4 5, आपको दे रखा हो 1 आवर, 2 डेज, 2 वीक्स, 3 इयर्स, 4 मंथ्स, इसमें काउंटिंग आ गई। तो जब भी आपको काउंटिंग मिल जाती है 1 2 3 4 5, तो उसमें 4 लगा देना, अदरवाइज हम सिंस लगा देंगे। ये छोटा सा फॉर्मूला है ताकि आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं पॉइंट ऑफ टाइम और पीरियड ऑफ टाइम में। जैसे देखिए, आई हैव बीन वॉचिंग टीवी फॉर 2 आवर्स, देखो यहाँ काउंटिंग आ गई, 2 2 आवर्स, 2 घंटों से, 2 घंटे क्या है? पीरियड ऑफ टाइम है, तो यहाँ हमने 4 लगाया। They have been living in this city for many years. वो इस शहर में काफी कई years से रह रहे हैं, काफी सालों से रह रहे हैं, वर्षों से रह रहे हैं। तो आपको ये सिंस और फोर में डिफरेंस है, एंड आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस डिफरेंस। तो क्या ध्यान रखना है? सिंस इज यूज्ड फॉर पॉइंट ऑफ टाइम एंड फोर इज यूज्ड फॉर पीरियड ऑफ टाइम। दोनों के कंफ्यूजन को ध्यान दूर करने के लिए क्या रखना है कि जब आपको काउंटिंग दे रखी हो 1 2 3 4 5 6, तो हम आप 4 लगा दोगे, अदरवाइज हम सिंस लगाएंगे। नेक्स्ट डिफरेंस है बिटवीन अव एंड ऑफ। अव एंड ऑफ में क्या डिफरेंस है? देखिए, अव तो क्या दिखाता है? रिलेशन दिखाता है, संबंध दिखाता है। जब भी अव यूज करते हैं वो हमें रिलेशन दिखाता है। फॉर एग्जाम्पल, ही इज अ मेंबर ऑफ अवर फैमिली, यहाँ पे जो अव है वो रिलेशन दिखा रहा है, किसमें? मेंबर और फैमिली में। क्या कहना चाहते हैं? वो हमारे परिवार का सदस्य है। तो मेंबर किसका है? फैमिली का। ये जो बीच में जो अव है, ये क्या दिखा रहा है? मेंबर का फैमिली के साथ रिलेशनशिप दिखा रहा है। अव हमेशा क्या दिखाता है? रिलेशन दिखाता है, इसलिए अव का हिंदी में मीनिंग होता है काके की, ठीक है। So, अब always shows relation. So, he is a member of our family. एक और example लिखिए, he broke the leg of the table. अब ये जो अब है, ये relation दिखा रहा है किसमें? leg और table में। leg किसकी है? table की है। तो उसने क्या तोड़ दी? table की leg तोड़ दी। तो leg किसकी है? table की। तो ये जो अब होता है वो एफ अब always shows relation. दो नाउन और दो प्रोनाउन में क्या दिखाता है? रिलेशन दिखाता है। आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड। अब हम चलते हैं ओफ क्या दिखाता है? ओफ क्या दिखाता है? ओफ शोज सेपरेशन, अलगाव दिखाता है, दूर होना दिखाता है। जैसे एग्जांपल इज ही इज ऑफ ड्यूटी नाउ, तो यहां पर ऑफ क्या दिखा रहा है कि अब वो ड्यूटी पे नहीं है,
तो ऑफ इज शोइंग सेपरेशन, सेपरेशन दिखा रहा है दैट ही इज नॉट ऑन ड्यूटी नाउ, ऑफ शोर सेपरेशन कि वो ड्यूटी से जा चुका है. सिमिलरली ही जंप ऑफ द टावर, उसने क्या की टावर से जंप किया. तो ऑफ क्या दिखा रहा है सेपरेशन, ही जंप ऑफ द टावर, कि जैसे उसने जंप किया तो टावर से वो क्या हो गया सेपरेट हो गया. तो आपको ये पता होना चाहिए द डिफरेंस बिटवीन अब एंड ऑफ, एंड आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन अब एंड ऑफ. अब शोज रिलेशन एंड ऑफ शोज सेपरेशन. नेक्स्ट इज विद एंड बाय. विद मैंने होता है के साथ, बाय मैंने होता है के द्वारा. इन दोनों में क्या डिफरेंस है? Actually, with shows instrument. With is used for tool. With is used for weapon. जब हम कोई काम करते हैं, तो जिस weapon, जिस tool, जिस instrument के साथ काम करते हैं, उसके लिए with लगता है. जैसे example देखिए, he hit the dog. उसने dog को hit किया. किससे? With a stick. स्टिक हमारा पास क्या है? एक टूल है, एक वेपन है, एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे हमने कुत्ते को हिट किया. तो विद इज यूज्ड फॉर इंस्ट्रूमेंट कि कोई काम किस वेपन के साथ, किस टूल के साथ किया गया. ही कट वेजिटेबल्स विद ए नाइफ. तो सब्जियां किसके साथ काटी गई? नाइफ के साथ. तो नाइफ इज ए टूल, नाइफ इज ए वेपन, नाइफ इज एन इंस्ट्रूमेंट. तो विद किस लिए यूज होता है? किसी एक्शन जो हम करते हैं उसके इंस्ट्रूमेंट को शो करने के लिए. और बाय किसको शो करता है? अजेंट को. अजेंट का मतलब क्या होता है? काम करने वाले को शो करता है. बाय शो अजेंट की काम किसने किया. जैसे हम पैसे वो इसमें करते हैं, रामन वॉज किल्ड बाय राम. तो यहाँ बाय क्यों लगा? ये दिखाने के लिए कि रामन को किसने मारा. तो बाय शो अजेंट की काम किसने किया. So Raman was killed by Ram. Similarly, one more. The mango was enjoyed by him. Mango का आनंद किसने लिया? उसने आनंद लिया. So this is the difference between with and by. And I think you are able to understand. With represents instrument, weapon and tool. And by shows agent कि किस person ने उसको काम किया. Now the next difference is between under, below and underneath. ये हमारे तीन preposition होता है. Under का मतलब भी के नीचे होता है, below का मतलब भी के नीचे होता है और underneath का मतलब भी के नीचे होता है. तो तीनों में क्या difference होता है? What is the difference among under, below and underneath? तीनों में क्या अंतर है? तीनों का मतलब के नीचे होता है. Under का मतलब क्या होता है? Exactly under something. जब कोई चीज किसी चीज के नीचे हो और टच ना करती हो. ध्यान रखना, टचिंग नहीं होनी चाहिए. देयर मस्ट नॉट बी टचिंग. टचिंग नहीं होनी चाहिए, वो एग्जैक्टली उसके नीचे है. जैसे ही इज स्टैंडिंग अंडर द ट्री. हम वृक्ष के नीचे खड़े होते हैं. अब हमने वृक्ष को टच थोड़ी किया है, उसके नीचे खड़े हुए हैं. एग्जैक्टली वृक्ष हमारे ऊपर है और हम उसके नीचे है. तो एग्जैक्टली अंडर समथिंग बट नो टचिंग, वो टचिंग नहीं होती तो अंडर लगाते हैं. सिमिलरली द कैट इज अंडर द टेबल. अब कैट क्या है? टेबल के नीचे है, टेबल उसके ऊपर है लेकिन टचिंग नहीं है. तो अंडर कहां यूज करना है? जब कोई चीज किसी के ऊपर होती है एग्जैक्टली, ठीक है, और टचिंग नहीं होती. सिमिलरली बिलो. बिलो का मतलब क्या होता है? नॉट एग्जैक्टली अंडर समथिंग. इसका मतलब क्या है कि जो चीज है वो उसके ऊपर नहीं है, एग्जैक्टली उसके ऊपर नहीं है. जैसे एग्जाम्पल दें, ही इज स्टैंडिंग बिलो. जैसे आपके घर आपका एक दोस्त आया तो आपकी मम्मा ने पूछा कि कौन है. आपने कहा कि मेरा फ्रेंड है. आपकी मम्मा ने कहा कहाँ खड़ा है? आपने क्या कहा? ही इज स्टैंडिंग बिलो. ही इज स्टैंडिंग बिलो मैंने क्या होता है? वो नीचे खड़ा. अब नीचे खड़े का मतलब क्या है जी? आपके गेट के पास खड़ा है, नीचे खड़ा है. ये नहीं है कि घर उसके ऊपर है और वो घर के नीचे खड़ा है. अगर पूरा का पूरा घर उसके ऊपर हो और वो नीचे खड़ा हो तो अंडर रहनाएंगे. अंडर का मीनिंग क्या होता है? एग्जैक्टली वो चीज आपके ऊपर हो. बिलो का मतलब भी नीचे होता है लेकिन बिलो का मतलब क्या होता है कि जो चीज है वो आपके ऊपर नहीं है, आप उसके पास में खड़े हो.
तो ही इज स्टैंडिंग बिलो, वो नीचे खड़ा है, इसका मतलब हो सकता है वो गली में खड़ा हो सकता है आपके गेट के पास खड़ा हो, तो ये इसके लिए हम बिलो यूज करते हैं। एक एग्जांपल और लिखो, ये प्लेस द लैंप बिलो द अलमीरा, कि उसने लैंप को कहां रखा, अलमीरा के नीचे। अब अलमीरा का नीचे, अलमीरा आप जानते हो ना, तो अलमीरा के नीचे तो आप लैंप रखोगे तो वो तो टूट जाएगा। कहना क्या चाहते हैं, उसने लैंप कहां रखा, अलमीरा के पास। इज इट क्लियर? तो अंडर और बिलो में ये डिफरेंस होता है, अंडर का मतलब भी नीचे होता है, बिलो का मतलब भी नीचे होता है, लेकिन अंडर का मतलब क्या होता है, एग्जैक्टली अंडर समथिंग, किसी चीज के बिल्कुल नीचे। बिलो का मतलब क्या होता है, नॉट एग्जैक्टली अंडर समथिंग। अब अंडरनीथ का मीनिंग क्या होता है, अंडरनीथ का मतलब होता है किसी चीज के नीचे और दबा हुआ, प्रेस्ड अंडर समथिंग। किसी चीज के नीचे कोई चीज होती है और दबी हुई होती है, जैसे कि आपकी बुक कई बार कहां होती है, आपके पिल्लो के नीचे दब जाती है, ठीक है। कई बार आप अपने कुछ पेपर कहां कर देते हो, किसी बुक के नीचे अंडरनीथ कर देते हो, दबा देते हो, तो इसका मतलब क्या हो गया, द बुक इज अंडरनीथ द पिल्लो, पिल्लो के नीचे है। इसका मतलब क्या है जी, पिल्लो को, पिल्लो ने उसको टच किया हुआ है और वो पिल्लो के नीचे दबी हुई है। तो दबी हुई के सेंस में हम क्या यूज करते हैं, अंडरनीथ यूज करते हैं। तो आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस अमंग अंडर, बिलो एंड अंडरनीथ। तीनों का मीनिंग सेम है, के नीचे, लेकिन थोड़ा थोड़ा इसमें डिफरेंसेस है। नेक्स्ट डिफरेंस इज ऑपोजिट एंड इन फ्रंट ऑफ, दोनों में क्या डिफरेंस होता है। ऑपोजिट को भी लोग कहते हैं सामने, इन फ्रंट ऑफ का मतलब भी क्या कहते हैं, के सामने। पीपल इसका दोनों का सेम मीनिंग लेते हैं, बट देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन ऑपोजिट एंड इन फ्रंट ऑफ में डिफरेंस होता है। ऑपोजिट का मतलब होता है फेसिंग ईच अदर, जब आपके सामने कोई व्यक्ति बैठा है और उसका चेहरा आपको दिखाई दे रहा है, आपके फेस एक दूसरे के बिल्कुल सामने है, तो उसे हम कहते हैं ऑपोजिट। जैसे माय हाउस इज सिचुएटेड ऑपोजिट टू द टेंपल, कि मेरा घर कहां है, टेंपल के ऑपोजिट, मींस मेरे घर के बिल्कुल सामने क्या है, टेंपल है। टेंपल का गेट और मेरा गेट, घर का गेट आमने सामने है। ऑपोजिट का मतलब ये होता है आमने सामने, फेस टू फेस होता है, ठीक है। जैसे ही इज सिटिंग ऑपोजिट टू मी, वो मेरे ऑपोजिट बैठा है। ऑपोजिट जब कोई आदमी बैठेगा तो उसका चेहरा और आपका चेहरा बिल्कुल आमने सामने होगा, ऑपोजिट का मतलब ये होता है। इन फ्रंट ऑफ का मीनिंग क्या होता है, इसका मतलब भी के सामने होता है, लेकिन इन फ्रंट ऑफ में क्या होता है, चेहरा नहीं दिखता, हमें क्या दिखता है, उसकी बैक दिखती है, उसकी पीठ दिखती है। जैसे बस में बैठे होते हो तो बस में जो व्यक्ति आपसे अगली वाली सीट पे बैठा होता है वो इन फ्रंट ऑफ होता है, क्योंकि उसका आपको चेहरा दिखता है। जैसे ड्राइवर होता है बस का, तो ड्राइवर की आपको पीठ दिखाई देती है, तो ड्राइवर कहां बैठा है, इन फ्रंट ऑफ, आपके सामने बैठा है। तो हम क्या कहेंगे, ही इज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ मी इन द बस, कि वो बस में मेरे आगे बैठा है। तो इसका मतलब क्या है, इसका पीठ दिखाई दे रही है। ऑपोजिट में चेहरा एक दूसरे के आमने सामने होता है, और इन फ्रंट ऑफ में क्या होता है, दूसरे पर्सन की पीठ हमें दिखाई देती है। जैसे शी इज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ मी इन द क्लास, जैसे क्लास में कोई लड़की अगले वाले बेंच पे बैठी है आपके, तो उसकी क्या दिखाई दे रही है, आपको बैक दिखाई दे रही है, तो वो इन फ्रंट ऑफ है, ऑपोजिट नहीं है। तो ऑपोजिट में क्या होता है, चेहरा दिखता है, इन फ्रंट ऑफ में क्या होता है, बैक विजिबल होती है। तो आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन ऑपोजिट एंड इन फ्रंट ऑफ। So these were some important differences of preposition, and I think you are able to understand these all concepts. If you have any doubt, so you can text your queries in the comment section, and I will answer your each and every question. And if you like my video, so don't forget to share this video with the needy ones, जिनको preposition थोड़े से कम आते हैं।